अस्सलाम वालेकुम टू ऑल व्यूअर्स। दोस्तों न्यू वीडियो लेके आ गए हैं सब भाइयों के लिए। तो दोस्तों ये हमारे पास अडाप्टर आया है, मैं आपको ना ज़रा खोल के दिखाता हूँ। ये है वीवो का ओरिजिनल जो है ना 80 वाट तक की सपोर्ट है। देख लें 10 वाट पे भी करेगा, 18 पे भी करेगा, ठीक हो गया, 80 वाट पे भी करेगा और जो 40-44 वाले हैं उस पर भी करेगा। ऑटो IC है, ठीक है। साइज़ भी देख लें इसका, काफ़ी हैवी है। तो इसका वैसे रेट जो मार्केट में आपको पता है 4045 है। तो जिस भाई को भी चाहिए ये हमारी दुकान से मिल जाएगा, जेन्युइन की गारंटी है 1500 रुपये में। तो जिसे भी चाहिए शान भाई पे विज़िट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह।